मोहन भाई इस नंगे आदमी को धूप में धकेल देते हैं और धूप पूरी तरह से इस आदमी को जला देती। आदमी अपने आप को देखता और डर जाता। आदमी जल्दी से भागकर मोहन भाई के पास आता। मोहन भाई और उनकी बीवी इस आदमी का मजाक उड़ा रहे हैं और इधर यह डॉक्टर और नर्स मस्ती कर रहे थे। तभी नर्स देखती, उनके सामने एक गोरिल्ला, एक बंदर और स्पाइडरमैन खड़ा है। दोनों अपने चश्मे को हटाते हैं और स्पाइडरमैन के पास पहुंच जाते हैं। तभी स्पाइडरमैन डॉक्टर के कान में कुछ बताता। सब्सक्राइब प्लीज।